टॉप 10 साउंड इफेक्ट। गाइस, आपको अपनी वीडियो को एडिटिंग करने के लिए अगर आपको साउंड इफेक्ट चाहिए तो इस वीडियो को एंड तक वॉच करना। इस वीडियो में मैं आपको कुछ साउंड इफेक्ट देने वाला हूं जिससे आप अपनी वीडियो की क्वालिटी और बेहतर बना सकते हो। तो गाइस, सबसे पहले आप एक एक करके साउंड इफेक्ट को सुन लीजिए और इनके नाम देख लीजिए। फिर मैं आपको बताता हूँ कि साउंड इफेक्ट आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। Start video. तो गाइस, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक कर दो। और मैं आपको बताता हूं कि साउंड इफेक्ट आपको कहां से डाउनलोड करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, साउंड इफेक्ट डाउनलोड करें। आपको उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। इस तरह की और वीडियो देखने के लिए अंशु स्काई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक्स।